सर, गुड मॉर्निंग सर, वेरी नमस्कार सर। गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू, ऑल ऑफ यू, एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू डॉक्टर कृष्णेंदु दास ऑल्सो। यस सर, गुड मॉर्निंग सर, वेरी गुड गुड मॉर्निंग मॉर्निंग, एवरीबॉडी। यस सर, गुड गुड मॉर्निंग मॉर्निंग सर, सर, गुड मॉर्निंग वेरी सर। गुड मॉर्निंग, वेरी गुड मॉर्निंग। आई होप वी हैव लॉस्ट 3 मिनट्स, प्रेशियस 3 मिनट्स ऑफ आवर टाइम, but people are still joining. It is, I can see approximately 100 has joined. Let us start. ओके सर, I hope all of us have enjoyed yesterday's 90 minutes. It was a very interesting, new, very lucid, and I hope the students have must have been benefited. Krishnendu, I can see in the screen 99. Just I wait for one. So that statistically it is a 3 digit. Okay. Okay, it has ओके become 100. Now it is 100. Now you can start because सर, other students will join later. So it is a ओके second सर, part of your very interesting lecture, that is steps of statistics for economics. As I have requested you that you should make it very simple, because all the equations and derivations are already available in the books. I wanted that something different should be there, so that this typical topic, statistics, becomes very easy for all the students. And for all the students, I tell you that basically Krishnendu Das is his area of interest is econometrics, which is a little higher, but the statistics and elementary mathematics are the beginning steps if you want to understand in detail the econometrics. I would like to arrange some other classes for econometrics also, especially for PG students, but this is just the beginning, which involves both UG students and PG students as well. That's why I have requested to make it very simple so that the beginners can also understand the importance of statistics. Now, Krishnendu, the dais is open for you. And okay, sir. we'll discuss at last. And as I was asking you also, and you have asked your students also, to make it more interactive, so that if there are some little doubts, the doubts may be cleared by you. Okay, that's all for the starting point. Then I'll discuss later on also. Thank you so much. Okay, sir. Thank you, sir. Thank you. And a very good morning to everybody. So I'm sharing my screen right now. Okay. Is it visible to everybody? You Yes, can. sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Very good. So as sir said, this is the second part of this lecture. And in the previous class or in the previous day, we have already discussed what the frequency distribution, the measures of central tendency, or I would like to call the central tendency, the measures of dispersion, here also the dispersion mainly, and skewness and kurtosis. These things we have discussed already. And basically, this dimensional approach or for one dimensional data, ठीक है ना? तो ये तो हम लोगों ने पिछली yesterday हम लोगों ने ये सब थोड़ा बहुत इसके बारे में we have some idea, I think. और ये जो है ये वन डायमेंशन के लिए है, डेटा जो होता है वो वन डायमेंशन एक वेरिएबल के लिए, डेटा के लिए हम लोग ऐसे देख सकते हैं. सो द फ्लो चार्ट फॉर टूडेज लेक्चर इज द कोरिलेशन विच इज द लिनियर एसोसिएशन इन बिटवीन टू वेरिएबल्स एंड देन द लिनियर रिग्रेशन, द एप्लीकेशन ऑफ कोरिलेशन. एंड देन विल टॉक वेरी ब्रीफली और वेरी लिटिल अबाउट पावर डिस्ट्रीब्यूशन. सो दिस पार्ट आई वॉन्ट टू क्लासिफाइड इन टू द सेक्शन द टू डायमेंशनल डेटा.
तो आज का ये हम लोग देखेंगे कि कोरिलेशन जो होता है वो एक जिसको हम एक्चुअली में देखते हैं कि लिनियर एसोसिएशन। अभी लिनियर एसोसिएशन क्या होता है वो हम थोड़ी देर बाद इसको इसको डिस्कस करेंगे, और उसके बाद हम देखेंगे कि कोरिलेशन जिसको हम बोल रहे हैं कि लिनियर एसोसिएशन है, वो उससे कैसे हम लिनियर रिग्रेशन में जाते हैं जो कि एक एप्लीकेशन है कोरिलेशन का, और उससे थोड़ा एक इंसाइट लेंगे। इससे बेहतर होगा कि मैं ऐसा बोलूं कि विल ट्राई टू गेट सम इंट्यूशन अबाउट प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, दो इट्स अ वेरी वास्ट टॉपिक, ये बहुत बड़ी चीज है। तो इसके सभी यहाँ पे जो जो पार्ट हम लोग आज डिस्कस करेंगे वो बहुत लेंदी पार्ट है, लेकिन टू मेक इट सिंपल एंड इंटरेस्टिंग आई जस्ट रिस्ट्रिक्टेड दिस पार्ट वेरी शॉर्ट। आप लोगों क्या जो स्लाइड मैंने चेंज किया आप लोग दिखाई दे रहा है क्या आप लोग इस यस पार्ट? सर, टू डायमेंशन। ओके ओके ओके, यस यस, राइट राइट राइट। सो इन दिस स्लाइड वी हैव टू पिक्चर्स। तो पहला वाला जो पिक्चर है वो देख के आपको क्या लगता है, ये वाला जो पिक्चर है, कोई बताइए आप लोगों में से। दिखाई दे रहा है ना वो स्लाइड, हाइट का हाइट कंपैरिजन हो रहा, का कंपैरिजन। रिलेशन बता रहा है कि इसमें इसमें इसमें। अच्छा, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। और कोई किसी को कुछ सर मतलब जो कैपेसिटी इंक्रीज हुई है। कैपेसिटी, वेरी गुड वेरी गुड, हाइट इंक्रीज कैपेसिटी रिलेशन, ओके। और कुछ? ग्रोथ सर। ग्रोथ, वेरी गुड वेरी गुड, ग्रोथ रिलेशन कैपेसिटी इंक्रीज, वेरी गुड। एनीथिंग एल्स? सर ये सेल है ना जो घड़ी में लगता है, मतलब छोटा मॉडल आता है। हाँ, सेल सेल बैटरी कहते हैं, सो राइट राइट। हाँ तो आपको क्या लगता है इसको देख के, मतलब क्वांटिटी सर क्वांटिटी को बढ़ाया गया है। को बढ़ा गया, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। और एनीथिंग एल्स, और कुछ? सर पावर कैपेसिटी इंक्रीज हो सर रही है। पावर कैपेसिटी इंक्रीज हो रहा है, लगभग सेम ही है। ठीक है, बहुत अच्छा। कॉन्स्टेंट इंक्रीज हो रहे हैं। हाँ जी, वंस अगेन, क्या इंक्रीज हो रहा है? सर अच्छा, एक्स हाँ, चार्जेस आर इंक्रीजिंग। चार्जेस, वेरी गुड वेरी गुड, चार्जेस। ठीक है ठीक है, सर एनर्जी एनर्जी ऑल्सो गुड, रिलेशन बिटवीन साइज एंड चार्ज। साइज एंड चार्ज, वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड। विल डिस्कस लेटर, विल डिस्कस लेटर। हम लोग थोड़ी बाद में इसको इसको पिक्चर के बारे में थोड़ा और बात करेंगे। देखिए ऐसी तरीके से हम लोग क्या करते हैं कि इसका इंट्यूशन देखते हैं, ठीक है ना। और अच्छा अभी देखिए ये वाला जो पिक्चर है इसको देख के आपको क्या लगता है, अभी सेकेंड वाला जो पिक्चर है, ये वाला सर रिलेशनशिप बिटवीन वर्क एंड लेजर। वर्क एंड लेजर। अच्छा क्या क्या रिलेशन दिखा रहा है आपको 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 क्या लगता है, व्हाट डू यू थिंक अबाउट द रिलेशन बिटवीन वर्क एंड लेजर? आराम से। हाँ, सर अपोजिट रिलेशनशिप। ऑपोजिट रिलेशन, ऑपोजिट मींस, ऑपोजिट मींस सर इनवर्स है, जैसे वहां पे वर्क हो रहा है और वहां पे सिर्फ लेजर है। नहीं ऑपोजिट। अच्छा, ठीक है, यहाँ पे वर्क हो रहा है, वहां पे लेजर आराम कर रहे हैं वो लोग, और यहाँ पे काम कर रहे हैं, ठीक है। तो उसमें क्या प्रॉब्लम क्या है, वर्क और लेजर में प्रॉब्लम क्या है, जिसको जो पसंद वो करे। टाइम इसमें बता रहा है कि अगर कोई इंसान मोस्टली टाइम वर्क करेगा तो वो लेजर का एक पार्ट कम हो जाएगा उसकी लाइफ सर में। वर्क में एनर्जी लग रहा इनवर्स है रिलेशन दिखा सर। सर हाँ, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कम दिखा रहे हैं इसमें। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, थैंक यू। एंड एंड एनीथिंग एल्स, एनीथिंग एल्स? क्या बात है, बहुत बहुत बढ़िया आप लोगों ने बताया। और कोई? सर वर्क से आउटपुट इंक्रीज होगा सर। वर्क से आउटपुट लेजर से नहीं होगा क्या, ऐसा ऐसा बोलना चाहते हैं आप? जी सर। अच्छा, बहुत बढ़िया, सर फैंटास्टिक। मेंटल मेंटल हाँ, स्टेबिलिटी सर। मेंटल स्टेबिलिटी, एक्सट्रीमली गुड, क्या बात है, बहुत बहुत बढ़िया।
और कुछ एनीबॉडी एल्स? जीडीपी में भी सर कुछ होगा, जीडीपी में? हाँ, तो कहाँ कंट्री जीडीपी में कुछ भी कंट्रीब्यूट कर रहे हैं सर? हाँ कंट्रीब्यूट होगा, तो बैठे रहने से तो नहीं होगा ना। तो इफ यू यस सर। वर्क सो द जीडीपी विल इंक्रीज, इफ यू ओनली हैव सम लेजर तो कुछ नहीं होगा। तो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो सर ये इनकम वर्सेस सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट। इनकम वर्सेस सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट, अच्छा, बहुत बढ़िया। आप लोग बहुत अच्छे तरीके से माइक्रो इकोनॉमिक्स पढ़े हो, क्या बात है। सर ये भी हो सकता है ना कि एक वर्क कर रहा है फिजिकल और दूसरा जो है ना तो समझ मुझ रहा है। अच्छा, नहीं, वेरी गुड, वेरी गुड। देखिए, ये आप लोग मतलब ये जो पिक्चर आप लोग देख रहे हैं और देख के आपके अंदर बहुत सारे जो ख्याल या कंक्लूशन आप बना रहे हैं, ये आप कैसे बना रहे हैं? द एंड ऑफ द लेक्चर वी विल डिस्कस दिस पार्ट, वेरी अ लिटिल पार्ट, कि आप किसी को ये जो बैटरी, तो तीन बैटरी है ठीक है ना, वो एक ही टाइप का दिख रहा है ये लगभग, तो एक छोटा से वो करिए बड़ा हो रहा है ऐसे, तो सेम ऑलमोस्ट उसको देखकर आप लोगों ने, किसी ने बताया इसका चार्ज, इसका कैपेसिटी, साइज, बहुत सारे कुछ ठीक है। तो हम लोग इस लेक्चर की एंड में थोड़ा सा ऐसा जानेंगे कि आप लोग जो ये बोल रहे हैं ना, ये मैकेनिज्म आपके अंदर कुछ है मैकेनिज्म ठीक है ना, उससे आप बोल रहे हैं। और बाकी जो आपने कहा, ये देखिए, ये इसको देख के ना हम लोगों को ऐसा लगता है ये काइंड ऑफ अ पॉजिटिव रिलेशनशिप, और आपने भी ये बताया आप लोगों ने, ये दिस काइंड ऑफ नेगेटिव रिलेशनशिप एज कंपेयर टू मनी और वेल्थ, ये आप लोगों ने बताया ठीक है ना। और ये नेगेटिव क्या हो गया, कैपेसिटी या चार्ज ठीक है ना, और साइज इसके बारे में। तो एक खाली जस्ट एक बेसिक इंट्यूशन के लिए मैंने ये दो जो पिक्चर है आप लोगों को दिखा। तो अब देखते हैं, थोड़ा सा अंदर झांक के देखते हैं। सपोज वी हैव अ डेटा सेट कंटेनिंग ऑब्जर्वेशंस ऑफ 50 स्टूडेंट्स ऑफ इकोनॉमिक्स क्लास ठीक है, फॉर हाइट एंड वेट। तो हम लोग के पास 50 स्टूडेंट्स का एक डेटा है, इकोनॉमिक्स का जो जो पढ़ते बच्चे लोग आप लोग की तरह, उनका एक डेटा है, हाइट का भी है, वेट का भी है ठीक है। नाउ एज पर आवर प्रीवियस वन, पहले हम लोगों को क्या पता था कि वन डायमेंशन के लिए बारे में हम लोगों ने थोड़ी बहुत इसका जानकारी लिया था हम लोगों ने। सो वी कैन फाइंड द टेंडेंसी ऑफ द सेंट्रल वैल्यू ठीक है ना, ये हम लोग पता कर सकते हैं आपसे, यू कैन फाइंड और कैलकुलेट। और क्या कर सकते हैं, हाउ मच डेविएशन द डेटा हैज ठीक है ना। तो 50 स्टूडेंट्स का तो डेटा है, तो हाइट का भी है, वेट का भी है, तो यहां पे कितना डेविएशन हो रहा है, ये हम लोग क्या स्टैंडर्ड डेविएशन का इस्तेमाल करके हम लोग पता कर सकते हैं, वो आता है डिस्पर्शन के अंदर। एंड इवन वी कैन चेक फॉर स्क्यूनेस एंड कार्टोसिस, ये भी हम लोग चेक कर सकते हैं ठीक है। बट द प्रॉब्लम इज हियर, वी कैन यूज ऑल वन डायमेंशनल मेजर्स फॉर हाइट एंड वेट सेपरेटली, मतलब एक बार हम लोग हाइट का करके देखेंगे, उसके बाद हम वेट का भी डेटा जो है उसका करके देखेंगे, वो जो सेंट्रल टेंडेंसी वाला जो मेजरमेंट्स है, डिस्पर्शन वाला मेजरमेंट्स है, वो स्क्यूनेस वाला, कार्टोसिस वाला, जितना भी वन डायमेंशन मेजर हम लोगों ने थोड़ा बहुत आइडिया लिया है उसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन सेपरेटली, हाइट का अलग से, वेट का अलग से। तो दोनों को मिला के या दोनों से मतलब कंबाइन करके कुछ नहीं कर सकते ठीक है। तो ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट लाइन मैंने यहाँ पे लिखा है कि मेनली इन स्टैटिस्टिक्स वी लुक फॉर वेरिएशन, ये जितना आप इसको पढ़ेंगे, स्टैटिस्टिक्स को समझेंगे, उतना आपको धीरे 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 धीरे, आई एम सेइंग अगेन, स्लोली स्लोली यू विल अंडरस्टैंड कि ये सारा जो खेल है हम लोग जो खेलते हैं स्टैटिस्टिक्स में देखते हैं, ये सारा खेल वेरिएशन का है
कितना वेरिएशन किस डेटा में है, किस वेरिएबल में, कितना वेरी कर रहा है, ठीक है ना। अगर देखिए, अब अगर आप एक जगह पे रहते हैं, मान लीजिए आप अभी जो ये आपका जो ये क्लास है, लगभग 100 100 से ऊपर लोग इस क्लास से जुड़े हुए हैं अभी, तो आप लोगों का जो एज है, एज का वेरिएशन कितना होगा? बहुत ज्यादा तो नहीं होगा ना। हाँ, आपका आप लोग जो स्टूडेंट हैं, हाँ वो 25 के अंदर। हाँ, तो उस वेरिएशन ज्यादा वेरी तो नहीं करेगा। तो लेकिन यहीं पे अगर मतलब आपके साथ भी जो स्टूडेंट जो स्कूल में पढ़ते हैं वो स्टूडेंट भी आ गए, जो बहुत उम्र में बड़े हो गए, तो वेरिएशन वहां पे ज्यादा होता है। तो यही हम लोग देखते हैं स्टैटिस्टिक्स में, वो हम बाद में देखेंगे और धीरे धीरे। तो अभी का जो पार्ट है कि जब हमारे पास हम लोग के पास टू डायमेंशनल डेटा है, मतलब दो वेरिएबल के लिए हमारे पास डेटा कलेक्टेड है, हाइट के लिए वेट के लिए इस एग्जाम्पल के लिए, तो इसको कंबाइन करके हम लोग कुछ सेंट्रल टेंडेंसी या डिस्पर्शन का कुछ कैलकुलेट नहीं कर सकते। इट्स नॉट पॉसिबल। द वेरिएबल्स हाइट एंड वेट कैन वेरी इंडिपेंडेंटली और टुगेदर। मतलब ये जो हाइट है, ये वेट है, ये आपस में मिलकर वेरी कर सकते हैं, ठीक है ना। क्योंकि देखिए, अगर मान लीजिए यहाँ पे मिस्टर ए, मिस्टर बी, मिस्टर सी, ए का भी मैंने हम लोगों ने हाइट लिया, वेट लिया, ठीक है, बी का भी हम लोगों ने हाइट लिया, वेट लिया, सी का भी हम लोगों ने हाइट लिया, वेट लिया, तो ये जो हाइट एंड वेट है ए के लिए, मिस्टर ए के लिए, ये तो आपस में, क्योंकि एक ही इंसान का हाइट वेट है, हाइट जो वेट है वो तो एक ही इंसान का मैंने हम लोगों ने लिया ना, तो वो तो कुछ ना कुछ कनेक्शन तो होगा ही उसमें, खराब होगा अच्छा होगा, ये हम लोग भी जानते हैं ना। मेडिकल में हम लोग कहा कि इतना हाइट में इतना वेट, ये उससे अगर नीचे है तो वो भी ठीक नहीं, उससे ऊपर भी है वो भी ठीक नहीं है, एक एक स्केल है। तो ये आपस में जुड़ सकते हैं, जुड़ने का बहुत ज्यादा चांस है। तो इसीलिए मैंने कहा कि हाइट एंड वेट कैन वेरी इंडिपेंडेंटली और टुगेदर, दोनों में से एक हो सकता है, या तो वो इंडिपेंडेंटली वेरी कर सकते हैं अकेले में, और ये और दो दोनों खुद को एक दूसरे को मिलाकर टुगेदर वो वेरी कर सकते हैं, वेरी मीन्स चेंज हो सकते हैं, ठीक है। एज दिस वेरिएबल्स वर ऑब्जर्व और कलेक्टेड टुगेदर फ्रॉम फॉर एन इंडिविजुअल, एक इंडिविजुअल से हम लोगों ने ये जो ऑब्जर्वेशन लिया है, दिस वेरिएबल्स वेरी इफ दिस वेरिएबल्स वेरी इंडिपेंडेंटली, मतलब हाइट और वेट जो है वो चेंज हो रहा है वो इंडिपेंडेंटली, वो एट हाइट एंड वेट खुद एक दूसरे के ऊपर डिपेंड नहीं कर रहे, तो फिर ठीक है, वी आर ऑल गुड विथ आवर प्रीवियस नॉलेज जो हम लोगों ने वन डायमेंशन का लिए देखा था, वन डायमेंशन डेटा के लिए उसी का हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं अगर इंडिविजुअली वो वेरी कर रहे हैं। लेकिन इफ दे वेरी टुगेदर, तो दोनों हाइट वेट के साथ, वेट हाइट के साथ मिलकर वेरी कर रहे हैं, देन देयर इज अ प्रॉब्लम। अभी इस प्रॉब्लम को, क्यों ये प्रॉब्लम है, क्योंकि देखिए, अगर हाइट और वेट एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करके, जो कि बहुत हद तक सही है, डिपेंड ही होता है, ये मेडिकली प्रूव्ड है, ठीक है ना, तो तब अगर हम खाली हाइट के ऊपर देखेंगे वो वन डायमेंशनल मेजर्स, जो हाइट का जो डेटा है उसके ऊपर देखेंगे वन डायमेंशनल मेजर्स, और वेट के ऊपर अलग से देखेंगे, क्योंकि हम लोग तो एक साथ कुछ नहीं कर सकते, वो सेपरेटली उस वो मेजर्स को हम इस्तेमाल कर सकते हैं हाइट के ऊपर वेट के ऊपर, तो फिर कुछ
इन दोनों के बीच का जो रिलेशन है, जैसे कि हाइट और वेट का रिलेशन हम लोगों को पता है फ्रॉम मेडिकल साइंस। अगर मेडिकल साइंस के बाहर का कुछ है, कुछ एक दोनों वेरिएबल हम लोगों ने लिया है, तो उन दोनों के बीच का जो रिलेशन है वो हम लोग को पता नहीं है। नाउ टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम, जनरली वी कॉल टू डायमेंशनल डेटा एज अ बाइवेरिएट डेटा। इसको इस नाम से भी हम लोग बोलते हैं, बाइवेरिएट डेटा, ठीक है ना। वो टू डायमेंशनल तो है ही, वो जो टू डायमेंशनल डेटा हम बोलते हैं उसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है ना। जैसे टू डायमेंशनल डेटा, आप मान लीजिए इसका आपका पेन नेम है, घर में आपको बुलाते हैं टू डायमेंशनल डेटा करके, और फॉर्मली जब कॉलेज में यूनिवर्सिटी में जाते हो आप लोग, तो आप लोग को बाइवेरिएट ऐसा ये इसका फॉर्मल नेम है, ठीक है ना। तो इफ दिस वेरिएबल्स वेरी टुगेदर देन बिफोर यूजिंग वन डायमेंशनल डेटा। अब देखिए ये बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है, अब देखिए समझिए। हाँ यस, एनीबॉडी वांट्स टू से समथिंग, इज इट विजिबल द स्लाइड? ओके ओके, थैंक यू। इफ दिस वेरिएबल्स वेरी टुगेदर बिफोर यूजिंग द वन डायमेंशनल डेटा, वी नीड टू चेक फॉर द रिलेशनशिप्स, ठीक है ना, विथ ईच अदर, लाइक हाउ हाइट इज रिलेटेड टू वेट और हाउ वेट इज रिलेटेड टू हाइट, सेम थिंग। तो ये पहले तो मतलब अगर ये लोग हाइट और वेट का हम लोगों ने बताया, यहाँ पे एग्जाम्पल लिया, तो ये आपस में वैरी करते हैं, तो पहले हम लोग को चेक करना चाहिए कि इन दोनों में कुछ रिलेशन है कि नहीं। अब देखिए ये करके क्या मिलेगा, क्या फायदा होगा। अब देखिए, इट इज ऑब्वियस इफ देयर इज अ रिलेशनशिप, मान लीजिए हाइट और वेट का कुछ आपस में रिलेशनशिप है, दैट मे बी अट्रैक्टिव, ये होता है, दैट मीन्स पॉजिटिव, और रिपल्सिव, दैट मीन्स नेगेटिव। इन आवर केस इफ द वेरिएबल्स हैविंग अ पॉजिटिव रिलेशनशिप, मान लीजिए हाइट और वेट का एक पॉजिटिव रिलेशनशिप है, पॉजिटिव मतलब आप लोगों को आई थिंक यू नो पॉजिटिव रिलेशनशिप, जैसे कि सप्लाई जो होता है, सप्लाई कर्व का आप लोग जानते होंगे, जो क्वांटिटी होता है और जो प्राइस होता है, उसमें सप्लाई प्राइस और क्वांटिटी आपस में क्या होता है, पॉजिटिव रिलेटेड होता है ना। जी सर, यस सर, यस यस, सर, वेरी गुड वेरी गुड। तो ये होता है पॉजिटिव रिलेशनशिप, एक अगर इंक्रीज होगा तो दूसरा भी इंक्रीज होगा। तो इन आवर केस इफ दिस वेरिएबल्स हैविंग अ पॉजिटिव रिलेशनशिप, देन वी मे नीड टू चेक द वन डायमेंशनल मेजरमेंट्स। ध्यान दीजिए, देन वी मे नीड टू चेक द वन डायमेंशनल मेजरमेंट्स, ओके, फॉर एनी वन ऑफ द वेरिएबल, से हाइट, अदर कैन बी कैलकुलेटेड फ्रॉम द प्रीवियस वन। दिस इज द इंटरेस्टिंग थिंग। अब थोड़ा सा इसको समझते हैं, लेट्स अंडरस्टैंड दिस। अगर मान लीजिए कि हाइट और वेट के बीच में पॉजिटिव रिलेशनशिप है, मतलब हाइट इंक्रीज हो रहा है तो वेट भी इंक्रीज हो रहा है, ये हो गया ना पॉजिटिव रिलेशनशिप। अब देखिए ये रिलेशनशिप इन दोनों के बीच में पहले हम लोगों को पता चल गया। अब किसी एक को, मतलब मान लीजिए हाइट को अगर हम इंक्रीज करेंगे, मतलब सॉरी नो आई वुड लाइक टू से हाइट का अगर हम लोग मान ली मीन, कोई एक सेंट्रल टेंडेंसी आप ले लीजिए, मीन इसका निकालिए हाइट का, ठीक है ना, मीन्स एवरेज, सिंपल एवरेज निकालिए, और आपको पता है कि हाइट और वेट ये दोनों आपस में पॉजिटिव रिलेटेड है, तो हाइट का एवरेज मतलब वन डायमेंशनल मेजरमेंट करके उसी मेजरमेंट से यू विल इजीली गेट द वन डायमेंशनल मेजरमेंट ऑफ वेट यूजिंग दैट रिलेशनशिप बिटवीन हाइट एंड वेट। हाइट और वेट का जो रिलेशनशिप है उसको इस्तेमाल करके आप ओनली हाइट का, खाली हाइट का आप निकाल लीजिए वो वन डायमेंशनल मेजरमेंट्स, कोई भी
उसका और यूज कीजिए दोनों का रिलेशनशिप, और आपको वेट का अलग से आपको वन डायमेंशनल मेजर आपको नहीं निकालना होगा। आप हाइट का ही इस्तेमाल करके और उन दोनों का रिलेशन का इस्तेमाल करके आप इजीली वेट का निकाल पाओगे आप लोग। ठीक है, तो उसी तरीके का हम लोग देखते कि एग्जाम्पल देखते हैं। इफ वेट इज ट्वाइस ऑफ हाइट, मतलब कि हाइट का डबल है वेट, मान लेते हैं, ऐसा मान लेते हैं। ठीक है, ऐसा अगर होता है तो बहुत मतलब हॉरिबल मैटर हो जाता, तो जस्ट फॉर सिंप्लिसिटी ऐसा मान लेते हैं कि हाइट का डबल है वेट, जो भी हाइट है उसका डबल वेट है। ये रिलेशनशिप, ए पॉजिटिव रिलेशनशिप हम लोगों को, और एंड परफेक्ट, ओके परफेक्ट, कीप इट इन माइंड। तो एक पॉजिटिव परफेक्ट रिलेशनशिप है, तो हाइट का डबल करने से आपको वेट मिल जा रहा है। सो इफ यू हैव ऑलरेडी कैलकुलेट द मीन ऑफ हाइट, मतलब मान लीजिए हाइट का आपको मीन आपको आ गया, मीन ऑफ हाइट आपको आ गया, मिल गया आपको, मान लीजिए 25। ठीक है, जस्ट फॉर सिंप्लिसिटी आप मान लीजिए 25। तो इसका आप मीन ऑफ वेट कैसे निकालेंगे? जस्ट जैसे कि ये जो रिलेशनशिप है, 50। यस वेरी गुड, सॉरी ये 25, दिस 50, वेरी गुड 50। सो वी कैन गेट इजीली गेट द मीन ऑफ वेट। देखिए हम लोगों को अलग से वेट का निकालना नहीं होता है, इजीली वी कैन गेट। ठीक है ना, बताइए यस आप, आया समझ में? सर, यस सर, तो अभी अभी सिमिलर सिमिलर थिंग विल हैपन फॉर द नेगेटिव रिलेशनशिप ऑल्सो। अगर नेगेटिव रिलेटेड है हाइट एंड वेट, ठीक है, तो उसका भी ऐसा ही होता है। आप लोग बताइए क्या ऐसे, जैसे मैंने एग्जाम्पल लिया, आप भी बताइए एक एग्जाम्पल लेके। हाँ सर अगर हाइट जो है वो वेट का 5 लेस है, मतलब जो हमारी हाइट होगी, वेट अगर निकालना है तो वो 5 लेस करना होगा, तो हम उसी डेटा में से 5 लेस कर देंगे तो 20 आ जाएगा सर। ठीक है, खराब नहीं है, अच्छी है, बहुत अच्छी, वेरी गुड। तो उसी तरीके का कि ये जो है रिलेशनशिप, देखिए कितना काम कम कर दिया है कि नहीं, बताइए, है ना? यस तो सर, आवर वर्कलोड हैज बीन रिड्यूस्ड जस्ट टू थिंक इन दिस वे। हम लोग को यही करना है, यही इसी तरीके से सोचना है। अगर आप लोग ऐसे ऐसे सोचोगे, इफ यू थिंक लाइक दिस, थिंक लाइक इन दिस डायरेक्शन, यू विल फाइंड मेनी मेनी इंटरेस्टिंग थिंग्स। तो अब देखिए, यूजुअली वी चेक फॉर द, अब देखिए अब रिलेशनशिप तो मैंने बता दिया था पहले आपको, ऐसे मान लीजिए कि डबल है, ठीक है ना, ट्रिपल है, ऐसा रिलेशनशिप, इसका डबल मल्टीप्लाई करके, लेकिन वो रिलेशनशिप कैसे निकालेंगे, तो वो एक क्वेश्चन आ गया। यूजुअली वी चेक द रिलेशनशिप बिटवीन द वेरिएबल्स बाय कंसीडरिंग कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन। आप सबको पता होगा शायद, आई थिंक कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन अब बहुत कॉमन चीज है, इट इज डिनोटेड बाय आर, अ स्मॉल आर, कहीं पे रो लिख के इसको दिखाते हैं, ठीक है ना। आर का रेंज कहां से है, -1 से लेकर +1 तक है, मीन्स द रिलेशनशिप में रेंज फ्रॉम -100% टू +100%, ठीक है ना, और बीच में क्या आता है, 0%। ध्यान में ध्यान दीजिएगा ना, बीच में 0% आता है, क्योंकि नो माइनस, कोरिलेशन। हाँ, यस यस यस, सॉरी आई वॉज अनेबल टू हियर यू,
सर नो कोरिलेशन. नो कोरिलेशन, जीरो. नो कोरिलेशन, वेरी गुड, यस, वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड, नो कोरिलेशन. इफ देयर इज नो रिलेशनशिप बिटवीन द वेरिएबल्स, द वैल्यू ऑफ आर विल बी जीरो. That you just said, there is no correlation. Means the variables are independent. ये जो चेंज हो रहे हैं, वेरी कर रहे हैं मतलब चेंज हो रहे हैं. ये हाइट लिया हम लोगों ने और वेट लिया, तो हाइट अगर चेंज हो रहा है डेटा में तो वो इंडिपेंडेंटली, उसका चेंज के ऊपर वेट का चेंज नहीं डिपेंड कर रहा है, तो वो हो गए इंडिपेंडेंट. इंडिपेंडेंट मतलब दोनों वैरी कर रहे हैं खुद से अकेले, बंदी नहीं है उन लोगों में, वो इंडिपेंडेंट है. अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग यू मस्ट रिमेम्बर, इफ द कोफिशियंट ऑफ कोरिलेशन इज जीरो, इट डजेंट मीन दैट वेरिएबल्स डू नॉट हैव एन रिलेशनशिप. ठीक है, ऐसा होता है ना कि हम लोग को लगता है कि इन दोनों में बनती नहीं है, लेकिन असल में बनती है. वो हम जैसे देखते हैं वैसे हम लोगों को पता नहीं चलता, लेकिन दे हैव सम रिलेशनशिप. तो वही, तो कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन अगर जीरो होता है तो हम ऐसे ही बोलते हैं कि वो लोग, वो दो वेरिएबल है तो वो इंडिपेंडेंट है. ठीक है ना, बट ये ऐसा नहीं है कि डजंट मीन द वेरिएबल्स डू नॉट हैव एनी रिलेशनशिप, दे मे हैव नॉन लिनियर रिलेशनशिप. तो कोरिलेशन जो हम लोग देखते हैं ना वो लीनियर. अब लीनियर नॉन लीनियर के बारे में थोड़ा आई विल ट्राई टू एक्सप्लेन. अब लीनियर दो वेरिएबल्स के बीच लीनियर जो रिलेशन है वो कैप्चर करता है कोरिलेशन, लेकिन नॉन लीनियर अगर हो गया तो वो तो कोरिलेशन के स्कोप का बाहर हो गया ना, दैट इज बियॉन्ड द स्कोप ऑफ आर. तो कोरिलेशन मतलब ये देखिए, लीनियर मतलब क्या होता है ये देखिए. जैसे हम लोगों ने अभी थोड़ी देर पहले ये बनाया था, ये क्वांटिटी है, ये प्राइस है, और ऐसा करके जो हम लोग लिखते हैं ये क्या हो गया, सप्लाई कर्व हो गया, है ना. अभी ये जो सप्लाई शेड्यूल और सप्लाई कर्व है ये क्या है, ये हम लोग जब ड्रॉ करते हैं तो जनरली एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करते हैं ना, सीधा एक लाइन. तो ये दिखाता है कि प्राइस और क्वांटिटी में जो रिलेशन है वो एक स्ट्रेट लाइन रिलेशन है. लिनियर मतलब स्ट्रेट लाइन. अगर आप ऐसा बोलते हो कि यहां पर क्वांटिटी है, यहां पर प्राइस है, अब ये एक सप्लाई कर्व हम लोगों को मिला. जैसे कि हम लोग देख सकते हैं कि जब एलएम कर्व हम लोग ड्रॉ करते हैं इसी तरीके से, एलएम कर्व जो होता है बाद में, अगर मैक्रो इकोनॉमिक्स आपने पढ़ा होगा एलएम कर्व के बारे में, तो वैसा होता है. तो इस टाइप का जो कर्व आप देख सकते हैं, ये जो कर्व है ये तो लिनियर नहीं है, ये नॉन लिनियर है, ये स्ट्रेट लाइन तो नहीं है ना, ये नॉन यस लिनियर है. यस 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 यस, लेकिन ये लिनियर है. तो अगर ऐसा रिलेशनशिप होता है तो प्राइस और क्वांटिटी के बीच में, तो कोरिलेशन कोफिशिएंट इजीली इसको बोल पाएगा, कैप्चर कर पाएगा. लेकिन इसी तरीके का रिलेशनशिप होता है जो नॉन लीनियर, जिसको हम बोल सकते हैं, और किसके बीच में, प्राइस और क्वांटिटी के बीच में, तो फिर देखिए वो तो गया काम से, कोरिलेशन कोफिशिएंट के हद से बाहर निकल गया. ठीक है ना, तो ये हो गया थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग अबाउट लीनियर एंड नॉन लीनियर. तो हम लोग को समझ में आ गया कि कोरिलेशन हम लोगों को क्यों करना चाहिए. ठीक है यस ना, बताइए क्यों करना चाहिए, क्यों इंपॉर्टेंट है. डिटरमाइन टू रिलेशनशिप. रिड्यूस आवर वर्क हार्ड. यस यस यस. व्हाट द लास्ट लास्ट पार्ट, लास्ट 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 जिसने कहा वो क्या कहा, आपने क्या कहा. वर्कलोड को अपना रिड्यूस करना. हाँ अच्छा, सर ये भी वर्क, देख, हाँ बताइए बताइए. सर ये भी देखने के लिए कि एक बढ़ने से दूसरा बढ़ रहा है या कम हो रहा है, और कितना कम हो रहा है या कितना बढ़ रहा है. सही बात है,
वर्कलोड भी कम हो जाएगा, ये भी दिखा जाएगा, रिलेशनशिप भी पता चल जाएगा। तो देखिए ये जो हम लोग पढ़ रहे हैं अभी स्टैटिस्टिक्स, इट्स अ साइंटिफिक सब्जेक्ट। साइंटिफिक मतलब क्या होता है, लॉजिक होता है। लॉजिक क्या करता है, लॉजिक तो एक ही काम दो बार नहीं करवाता है ना। जो लॉजिक है साइंस है उसमें हम क्या करते हैं, एक जो काम है वो मतलब खाना एक टाइम, मतलब दोपहर का खाना हम दो बार बनाते हैं, एक बार बनाते हैं ना। तो ये लॉजिक है। तो एक ही कैलकुलेशन दो बार क्यों करना है, अगर वो ना करके उससे बेटर कुछ कर सकते हैं तो वो यहां पे इस्तेमाल किया गया कोरिलेशन के लिए, उसका मोटिव जो है। ठीक है, चलिए अब थोड़ा सा देख लीजिए, ये थोड़ा सा ग्राफ वगैरह है। तो अब ये जो डायग्राम आप लोग देख रहे हैं, ये जो डायग्राम है, ये मान लीजिए यहां पे हम लोगों ने हाइट लिया, मान लीजिए यहाँ पे हम लोगों ने वेट लिया। अब ये जो डायग्राम देख रहे हैं तो इसमें इसको बोलते हैं स्कैटर, स्कैटर डायग्राम या स्कैटर प्लॉट। मतलब वो डेटा को हम लोगों ने खाली लेकर यहाँ पे प्लॉट किया तो ये पॉइंट्स हम लोगों को मिले। तो अब देखिए, मैं एक पिछली बार एक बात बता रहा था, मतलब एक दो स्लाइड पहले, कि परफेक्ट, अगर परफेक्ट रिलेशन होता है, ठीक है ना, तो परफेक्ट रिलेशन होता है, मतलब ये देखिए यहाँ पे कितना लिखा हुआ है कोरिलेशन, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है +0.9। अब देखिए ये +0.9 ना, ये जितना ये 0.9 से दूर होता जाएगा, मतलब 0.8, 0.5, 0.4, 0.3, आपको पता है ये पिक्चर कैसा होगा, ये जो आप देख रहे हैं ना, ये आपस में ये दूरी, इन लोगों का दूरी बढ़ता जाएगा। अच्छा ठीक है ना, इफ यू कैन सी ऑन ऑन द स्क्रीन दैट आई एम, कैन यू सी माय माय फेस आल्सो? यस यस सर ठीक है। तो ये यही है, ये जो हम लोग का ये जो पार्ट है ना, ये स्कैटर डायग्राम से, तो ये क्या होगा, ये आपस में ये डिस्टेंस जितना जितना कोरिलेशन वो +9, 0.9 से दूर होता जाएगा, तो ये आपस से दूर स्कैटर प्लॉट भी वो दूर होते जाएंगे। ठीक है, और जितना वो ये 9, 0.9 जितना पास जाएगा किसका, वन का, जैसे कि अभी 0.9 है, उसके बाद आ सकता है 0.92, उसके बाद लगता है 0.95, 0.98, 0.99, तो इस तरीके जाएगा। तो तभी वो अपने आप वो जो स्कैटर पॉइंट है वो बहुत करीब आते जाएंगे। और जब एक हो जाएगा ये कोरिलेशन का वैल्यू, जब एक हो जाएगा, वन हो जाएगा, तब क्या हो जाएगा, यहां पे लीनियर लाइन, और लाइन। कोई पॉइंट आपको दिखाई नहीं देगा सिवाय एक लाइन का। यस सर। ठीक है ना, कोई पॉइंट नहीं दिखाई देगा, एक लाइन, सभी पॉइंट वो अपने आप चल के लाइन के ऊपर आके बैठ जाएंगे। रिलेशन सर, हाँ इसमें तो कोई रिलेशन एस्टेब्लिश नहीं है ना सॉरी सॉरी, इसमें कोई, सर, जैसे ऊपर वाला था तो हाँ इसको सर इस तरीके से भी तो समझ सकते हैं कि जो डायग्राम है वो अपवर्ड की तरफ है और उसके पॉइंट्स जो हैं वो लाइन के नियर अबाउट दिए हुए हैं, तो ये पॉजिटिव रिलेशन को दे। राइट तो राइट राइट, हाँ बोलिए बोलिए और सर ये जो नीचे वाला है, नीचे ये जो वाला, पॉइंट्स जो हैं वो बिखरे पड़े हुए हैं, तो इसका मतलब हो गया कि ये रिलेशन एस्टेब्लिश ही नहीं करता है। नहीं बिखरा बिखरा हुआ इसीलिए नहीं करता है। अच्छा नहीं, वो तो सही है, आपने सही कहा, कोरिलेशन इसका जीरो आएगा क्योंकि बिखरा हुआ स्कैटर्ड है, बहुत ही स्कैटर्ड है, इसका भी बिखरा हुआ है, लेकिन बिखरा नहीं है, देखिए पैटर्न में है, तो इसका थोड़ा अलग आएगा, लेकिन ये है कोरिलेशन जीरो ही आएगा इसका, देखिए। नॉन लीनियर है ये लास्ट टू डायग्राम। हाँ, ये नॉन लीनियर है, वेरी गुड। यस सर, हाँ, तो
नॉन लीनियर, तो ये क्वाड्रेटिक हम बोलते हैं इसको, लीनियर तो नहीं बोल सकते, क्वाड्रेटिक बोल सकते हैं। तो ये एक स्क्वायर वाला इक्वेशन आएगा, जैसे वाई स्क्वायर इक्वल टू 4x टाइप इक्वेशन आ जाएगा इसका। पैराबोलिक टाइप, पैराबोलिक। वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड, थैंक यू थैंक यू, जो भी कहा उसको पैराबोला, थैंक यू टू। ठीक है, तो अब देखिए, अगर परफेक्ट, जो जो मैं बोलना चाहता था आप लोगों को, अगर देखिए परफेक्ट जब रिलेशनशिप हो जाता है दो वेरिएबल के बीच में, तो हम लोगों को कोई पॉइंट वगैरह नहीं मिलते, खाली एक लाइन मिल जाता है, या फिर सब पॉइंट चले जाएंगे, सब पॉइंट आके बैठ जाएंगे। तो लाइन अगर मिल गया तो दैट्स ओके। यहां पर देखिए, आप लोगों ने कहा ये पॉजिटिव रिलेशनशिप है, ये नेगेटिव कोरिलेशन है, तो यहाँ पे अगर 100% हो जाता है रिलेशन, तो ये मतलब आर का वैल्यू अगर -1 हो जाता है, तो ये इसी तरीके का लाइन दिखेगा। ये नील कलर का जो पॉइंट है, ब्लू कलर का कोई पॉइंट आपको नहीं दिखेगा अगर आर का वैल्यू -1 हो गया, खाली ये लाल रंग का जो मैंने लाइन ड्रॉ किया रेड कलर का, वही दिखेगा आपको। तो अब देखिए कि अगर परफेक्ट हो जाता है या कंप्लीटली जीरो हो जाता है इसी केस में और इस केस में, इसमें क्या आर का वैल्यू क्या आ गया +1, इसमें आर का वैल्यू -1, इसमें आर का वैल्यू जीरो, इसमें भी आर का वैल्यू जीरो, तो दीज आर द परफेक्ट केसेस। अगर परफेक्ट हो जाता है तो फिर बहुत अच्छा है। क्यों अच्छा है? जैसे हम लोगों ने अभी बताया कि हाइट का या वेट का, मान लीजिए कोई किसी का एक का भी आप मल्टीप्लाई कीजिए, 2 से मल्टीप्लाई कीजिए हाइट का, आपको मिल जाएगा वेट। सो ये एक बन गया इक्वेशन टाइप। तो अब आप कभी भी किसी का भी हाइट यहाँ पे लगाइए, ठीक है ना, तो आपको तुरंत उसका वेट मिल जाएगा, तुरंत आपको वेट मिल जाएगा, क्योंकि ये एक फॉर्मूला है, एक मैथमेटिकल इक्वेशन है। अगर ये नहीं होता, मतलब कोरिलेशन अगर परफेक्ट, ये परफेक्ट होता है, +1 -1 ये परफेक्ट होता है, जीरो हो गया तो चलिए इसको छोड़ दीजिए, अब तो जीरो हो गया तो कोई रिलेशन ही नहीं, तो उसका तो कोई इक्वेशन हम निकाल नहीं पाएंगे। सपोज द वैल्यू ऑफ आर बी -1 और 0 और 1 फॉर हाइट एंड वेट, देन वी से हाइट एंड वेट बी परफेक्टली नेगेटिवली रिलेटेड और परफेक्टली इंडिपेंडेंट और परफेक्टली पॉजिटिव रिलेटेड, ठीक है ना। तो अगर परफेक्ट नेगेटिव है, परफेक्ट पॉजिटिव है, तो फिर हम उसी केस में, जैसे कि हम लोग वो यहाँ पे इसको इसको इससे हम क्या कर सकते हैं, सप्लाई का जो फंक्शन है इक्वेशन हम बना सकते हैं, इससे हम डिमांड का जो इक्वेशन है उसको बना सकते हैं। लेकिन फॉर दिस थ्री केसेस वी कैन हैव अ मैथमेटिकल इक्वेशन टू रिप्रेजेंट द रिलेशनशिप बिटवीन टू वेरिएबल्स, बहुत ठीक है। बट इफ द वैल्यू ऑफ आर समथिंग डिफरेंट फ्रॉम -1 0 एंड 1, ठीक है ना, इन लोगों के बीच में आता है, फॉर एन एग्जाम्पल द वैल्यू ऑफ आर बी 0.5, ठीक है ना, ये पॉजिटिव आ गया। हाइट एंड वेट आर नॉट परफेक्टली रिलेटेड, हाँ इन दोनों में कुछ ना कुछ तो पॉजिटिव रिलेशनशिप है, लेकिन परफेक्ट रिलेशनशिप नहीं है, तो परफेक्ट नहीं होगा ना, तो हम लोग उसका मैथमेटिकल जो अभी यहाँ पे बताया ऐसा करके इक्वेशन हमने बना लिया कि आप जो भी आप हाइट बोलोगे उसको हम 2 से मल्टीप्लाई करेंगे और तुरंत हम लोग को वेट मिल जाएगा, ठीक है ना। वेट का कोई अलग से कैलकुलेशन या वैल्यू उसका मतलब कैलकुलेट भी नहीं करना पड़ेगा, सॉरी आई मीन कलेक्ट भी नहीं करना पड़ेगा, एक बार अगर ये रिलेशन हम लोग को आ गया, मतलब मिल गया एक रिलेशनशिप, ठीक है ना। तो अभी फॉर
और फॉर एन एग्जाम्पल आर का वैल्यू हम लोगों ने सोचा है कि 0.5, ये तो 0 और 1 के बीच में आता है। नाउ ये एक प्रॉब्लम है। अब कैसे बोलेंगे कि 1 डायमेंशनल मेजर हाइट का हमने कर लिया, तो उसी को हम किस तरीके से, मतलब उसका और ये रिलेशनशिप दोनों का यूज करके वेट का हम कैसे निकालेंगे? हमको नहीं, ज्यादा काम नहीं करना है ज्यादा। नाउ दिस इज अ प्रॉब्लम व्हेन हाइट एंड वेट आर नॉट परफेक्टली रिलेटेड, वी लूज द प्रेडिक्टिव कैपेसिटी। नाउ वी कांट प्रेडिक्ट कि अगर हाइट दिया हुआ है तो उसका वेट बताओ, या वेट दिया हुआ है उसका हाइट बताओ। ये जो प्रेडिक्टिव कैपेसिटी है हम कैसे बता सकते हैं? हाउ वी कैन कैलकुलेट जस्ट यूजिंग द मैथमेटिकल इक्वेशन दैट वी कैन फॉर्म। हम बना सकते हैं एक मैथमेटिकल इक्वेशन इन दोनों का रिलेशनशिप का इस्तेमाल करके, बट एज दे आर हैविंग सम सॉर्ट ऑफ रिलेशन, सम सॉर्ट ऑफ, जैसे कि हमने बताया कि 0.5 आर का वैल्यू, वी मस्ट ट्राई टू प्रेडिक्ट द वैल्यू ऑफ वन वेरिएबल यूजिंग अदर। अब तो कोशिश तो करना पड़ेगा क्योंकि ये थोड़ा बहुत रिलेशनशिप है ना। हम लोग ट्राई कर रहे हैं कि ठीक है, एक एक का वैल्यू लेके दूसरे का हम निकालेंगे। टू सॉल्व दिस इश्यू वी नीड टू लुक इनटू रिग्रेशन एनालिसिस। रिग्रेशन एनालिसिस बेसिकली ट्राइज टू प्रेडिक्ट द वैल्यू ऑफ वन वेरिएबल विद द हेल्प ऑफ अदर वेरिएबल। अब देखिए ये वाला बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है, विद सम डिग्रीज ऑफ एरर। हाँ तो एरर तो होगा ही ना, एरर होगा कि नहीं होगा? अब बताइए होगा सर, क्यों होगा? सर स्टार्ट है इसी वजह से, हाँ? क्योंकि सर स्टार्ट है सर परफेक्टली तो इसी हमें वजह पता से, नहीं है, रिलेशनशिप चाहिए। एक सेकेंड वो क्या कहा, स्टैट स्टैट है आपकी? सर स्टैटिस्टिक्स है इसी वजह से सर, सर परफेक्टली नहीं हो सकता अभी। स्टैटिस्टिक्स के वजह से? अच्छा नहीं, सही बात है। हाँ और अच्छा बताया, और कौन बता रहा था ताऊ? परफेक्टली सर बिकॉज हो गए। सर क्योंकि प्रेडिक्ट कर रहे हैं हम, प्रेडिक्ट कर रहे हैं इस वजह से उसको एग्जैक्टली कुछ ना कुछ तो एरर हो गई। कुछ ना कुछ तेरा लगा, लेकिन वो जो बता रही थी एक पीछे वो लड़की बता रही थी, वो उसने शायद कुछ अच्छा बताया कि परफेक्ट अगर नहीं है तो मान लीजिए कि जो हम ऐसे बोलते कि मैंने ये यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक इंसान का पिक्चर बनाया, क्या ये परफेक्ट है? ये तो नो सर, परफेक्ट नहीं है, दूर दूर तक परफेक्ट नहीं है। तो अगर परफेक्ट नहीं है लेकिन हमने कोशिश किया तो आप शायद मुझसे बेहतर बनाएंगे, तो मैं ये कह सकता हूं कि आपका जो पिक्चर आपने बनाया आपकी कॉपी पे वो मुझसे ज्यादा बेहतर है, मतलब उसमें एरर कम है, मेरे में एरर बहुत ज्यादा है। तो परफेक्ट अगर रिलेशनशिप नहीं होता है दो वेरिएबल में, लेकिन आप जबरदस्ती उन दो वेरिएबल का एक जो इक्वेशन, मैथमेटिकल इक्वेशन आप बनाओगे, ये आपने ठान लिया कि हाइट और वेट ये दो वेरिएबल्स है, ये आपस में परफेक्टली रिलेटेड नहीं है, आपने वो निकाला, वो कोरिलेशन निकाला, वो 1 भी नहीं आ रहा है, -1 भी नहीं आ रहा है, तो परफेक्ट नहीं है। लेकिन आप, आपको चाहिए, आपको एक मतलब एक वो इक्वेशन आपको बनाना है ताकि आप हाइट का प्रेडिक्ट कर सकते हैं, कर सकते हैं आप वेट का इस्तेमाल करके, तो फिर वो प्रेडिक्शन में एरर आएगा, कुछ ना कुछ एरर तो आएगा ही आएगा, क्योंकि वो पहले से ही वो दोनों में परफेक्ट रिलेशनशिप नहीं है, अब जबरदस्ती कर रहे हैं, ठीक है ना? जरा इसमें जरा इमेजिनेशन लगाइए और बहुत कुछ आपको देखने को मिलेगा। यही हम लोग को समझना चाहिए। अगर हम ये बात समझते हैं तो इसको हम इकोनॉमिक थ्योरी, देखिए जब इकोनॉमिक्स आप पढ़ते हैं बाद में, आप वो जो अभी यूजी के स्टूडेंट्स है वो बाद में पीजी में जाएंगे, और पीजी के जो है वो बाद में
मैं तो यही मतलब मेरा यही ख्याल है कि आप पीएचडी वगैरह में जाएंगे, रिसर्च में जाएंगे, तो आप सोसाइटी में कैसे देखेंगे जो प्रॉब्लम है। अब देखिए, आपका ब्रेन जो ट्रेन हो रहा है स्टैटिस्टिक्स वगैरह में ट्रेंड हो रहा है, तो आप उसी तरीके से जो सोशल प्रॉब्लम्स है उसको आप देख पाएंगे, ठीक है ना। सो इट्स ऑब्वियस वी नो हाइट एंड वेट आर नॉट परफेक्टली रिलेटेड, बट दे हैव सम डिग्रीज ऑफ रिलेशनशिप। कुछ डिग्री है इन लोगों के रिलेशनशिप में, दैट मीन सम डिग्रीज ऑफ नो रिलेशनशिप ऑल्सो। अगर पूरी तरीके से वो रिलेटेड नहीं है, मतलब कुछ कम है रिलेशनशिप, जैसे कि 0.5, ऐसे हम बोल नहीं सकते कि 0.5 रिलेटेड है और 0.5 रिलेटेड नहीं है, ऐसा नहीं बोल सकते। लेकिन अगर कुछ कम है रिलेशनशिप, मतलब कुछ डिग्री तक रिलेशनशिप है, तो वहां पे कुछ डिग्री तक नो रिलेशनशिप भी है, ठीक है ना। जहां पे थोड़ा रिलेशन है वहां पे थोड़ा ना रिलेशन भी है या नो रिलेशनशिप भी है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, वो आप थोड़ा सा इसको ध्यान में लीजिए। टेक्निकली रिग्रेशन एनालिसिस गिव्स अस अ मैथमेटिकल इक्वेशन, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा, लीनियर फॉर द वेरिएबल्स सो वी कैन प्रेडिक्ट। नाउ व्हेन देयर इज सम डिग्री ऑफ रिलेशनशिप, पॉजिटिव और नेगेटिव, मे बी कोई भी हो सकते हैं, पॉजिटिव भी वो रिलेशनशिप हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, वी कैन यूज रिग्रेशन एनालिसिस टू हैव वन मैथमेटिकल रिलेशनशिप विथ मिनिमम डिग्रीज ऑफ एरर। मतलब अब रिग्रेशन का यूज करके हम मतलब जबरदस्ती एक मैथमेटिकल इक्वेशन हम बनाएंगे कि ताकि हम प्रेडिक्ट कर सकते कर पाए, और प्रेडिक्शन जो होगा वो कम से कम एरर लेके होगा। अब ये एक बहुत इंटरेस्टिंग बात है, अब तक तो सही था बहुत कुछ, अब ये मिनिमम डिग्रीज ऑफ एरर, जितना कम हो सके वो हम एरर का वो हम कोशिश करेंगे, हम दिमाग लगाएंगे कि अब देखिए, क्योंकि यही होता है ना, परफेक्ट रिलेशनशिप हमेशा होता है कि अब बताइए, होता है परफेक्ट रिलेशनशिप इन नो रियल सर, लाइफ? नो सर, किताब में होता है, लेकिन होता है क्या? नहीं होता है, हम लोग नहीं देखते, इंसान में इंसान नहीं होता है, परफेक्ट तो नहीं होता है, इम्परफेक्ट हो सकता है, सेमी परफेक्ट हो सकता है, ऑलमोस्ट परफेक्ट हो सकता है, लेकिन एकदम परफेक्ट 100% ये कभी नहीं हो सकता। तो इसीलिए आप देखिए, आप किसी भी चीज को देखेंगे, इकोनॉमिक्स, सोसाइटी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, कहीं पर भी देखेंगे, कुछ भी परफेक्ट आपको दिखाई नहीं देगा, कोई भी रिलेशनशिप परफेक्ट नहीं दिखेगा, सभी में कुछ डिग्रीज ऑफ नो रिलेशनशिप भी है। तो उसको हम फॉर्मुलाइज करेंगे रिग्रेशन एनालिसिस का इस्तेमाल करके, ताकि हम जो दो वेरिएबल, तीन वेरिएबल, बाद में हम तीन चार पांच छह वेरिएबल का भी काम करेंगे, बाद में आप जब और ज्यादा इसमें इंटरेस्ट आपको मिलेगा, आप आगे बढ़ेंगे बढ़ेंगे तो आपको मिलेगा। तो विथ मिनिमम डिग्रीज ऑफ एरर, रिग्रेशन का यही काम है, इट ट्राइज टू फुलफिल, देखिए ये ट्राइज टू फुलफिल द एब्सेंस ऑफ परफेक्ट रिलेशनशिप। जैसे हम यहाँ पे ना, एज यू नो, हम आई एम फ्रॉम बंगाल, सो यहाँ पे कहावत है कि जो दूध होता है ना, दूध तो बहुत अच्छा अच्छी चीज है, तो एक और होता है उसको हम कहते हैं घोल कहते हैं, मुझे पता नहीं आप लोगों यहाँ पे क्या कहा जाता है, वो दही से बनता है, वो दही जो दही होता है उससे मट्ठा बनता मट्ठा मट्ठा सर, है। अच्छा, मट्ठा होता है, तो दही वही वही है, तो हम लोग ऐसा बोलते कि वो इन बंगाली ऐसा वही से दैट दूधे शाद घोले मिटानो, दैट मीन्स यू वॉन्ट टू टेस्ट मिल्क बट यू डोंट हैव द मिल्क, यू देन ड्रिंक वो मट्ठा, वो क्या वो जो है वो आप पीते हो, वो दिखने में लगभग एक ही तरीके का है, उसका भी सफेद रंग, इसका भी सफेद रंग, और जब घोट वो उसको जब आप मिक्स कर दोगे वो भी वो दूध जैसा लगेगा, लेकिन दूध क्या है, वो दूध है क्या, वो दूध तो नहीं है ना,
लेकिन आपको कुछ एहसास देगा कि हाँ वो दूध जैसा ही कुछ है। तो वही हम लोग कहते हैं कि वो दूध का जो टेस्ट है वो मट्ठा से हम ले लेते हैं, कोशिश करते हैं। तो रिग्रेशन एनालिसिस भी यही काम करती है। ठीक है, एनी एनी क्वेश्चन रिगार्डिंग दिस? मतलब अभी तक कुछ क्वेश्चन आप लोग के, एनीथिंग दैट यू वांट टू आस्क? नो सर, अच्छा, सो देखिए, रिग्रेशन एनालिसिस एक्सपैंड द हॉरिजन फॉर अस टू एक्सप्लोर मोर। अब रिग्रेशन एनालिसिस जब आ गया, देखिए ये लेक्चर में मैंने अवॉइड किया, फिर भी मैंने एक खुद से पेन से मैंने लिख दिया एक इक्वेशन, थोड़ा बहुत लिख दिया, लेकिन आई वाज ट्राइंग टू अवॉइड टू राइट एन इक्वेशन दैट यू कैन इजीली फाइंड इन एनी बुक, एनी स्टैंडर्ड बुक दैट यू कैन फाइंड। बट लेट्स हैव सम फन। अगर हम लोग को मजा नहीं आता है ना जो हम करते हैं पढ़ते, उसे मजा आना चाहिए, ठीक है ना? तो वो जितना मुझे मिला, मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि जो स्टूडेंट्स हैं तो उनसे भी ये मजा, ये एंजॉयमेंट शेयर किया जाए, तो आप लोग को अच्छा लगेगा। अगर अच्छा लगेगा तो आप और ज्यादा इसमें इंटरेस्ट दिखाएंगे, पढ़ेंगे, खुद से एक्सप्लोर करेंगे, ठीक है ना? तो रिग्रेशन एनालिसिस ये क्या करता है, ये एक नया दिशा दिखाता है। अब तक जो स्टैटिस्टिक्स में हम लोग करते थे वो तो बहुत ही सीधा साधा था अब तक जो हम लोग करते थे, लेकिन धीरे धीरे ये रिग्रेशन एक नई दिशा दिखा रहा है कि हाँ देखो इस दिशा में हम लोग काम कर सकते हैं और ज्यादा सोच सकते हैं। वन वेरी पॉपुलर मेथड दैट वी ऑफन यूज इन रिग्रेशन इज दैट लीस्ट स्क्वायर्ड मेथड, और ऑल्टरनेटिवली वी से इट इज ओएलएस मेथड और ऑर्डिनरी लीस्ट स्क्वायर मेथड। ये नाम है खाली, ठीक है, इसमें आप मतलब मत घबराइए, मैं यूजी स्टूडेंट्स के लिए बोल रहा हूं। द एम ऑफ दिस मेथड इज टू गेट अ मैथमेटिकल इक्वेशन फॉर द टू वेरिएबल्स विद मिनिमम एरर, जितना हो सके कम एरर हमको लाना है, ठीक है ना? इक्वेशन बनाना है और उसमें जितना कम हो सके एरर, गलतियां जितना कम हो सके, क्योंकि गलती तो होगी ना, एरर तो आएगा ही आएगा, लेकिन वो हमें पता है, दिस इज द ब्यूटी ऑफ दिस एनालिसिस, हमें पता है कि एरर आएगा, वी नो दिस, नाउ आवर जॉब इज टू मिनिमाइज दिस, को कम कैसे किया जाए। नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट मिनिमम एरर, हाउ कैन वी गारंटी दैट द प्रोसेस वी आर फॉलोइंग विल जेनरेट मिनिमम एरर? जो जैसे हम ये जिस प्रोसेस, इसका तो कुछ प्रोसेस है ना, इस लीस्ट स्क्वायर का प्रोसेस है, मेथड है, तो वो प्रोसेस अगर फॉलो किया जाएगा तो मिनिमम एरर आएगा, ये कैसे गारंटी दे सकते हैं? इसका कैसे गारंटी, कौन देगा इसका गारंटी? क्योंकि देखिए लॉजिक का पार्ट है, हम लोग सोचते हैं। स्टैटिस्टिक्स या मैथमेटिक्स का ले लीजिए, ये कैसा है आपको, मतलब लास्ट में आपको मैं एक पिक्चर दिखाऊंगा तो आपको थोड़ा बहुत इसका आइडिया आएगा, लास्ट में दिखाऊंगा, तो अभी दिखा देने से अभी ये वही सोचते रहेंगे आप, अभी इसमें ये भूल जाएंगे आप। तो नाउ व्हेन यू टॉक अबाउट मिनिमम एरर, हाउ कैन वी गारंटी दैट द प्रोसेस वी आर फॉलोइंग विल जेनरेट मिनिमम एरर, और हाउ कैन वी फिक्स समथिंग अबाउट द एरर? जो एरर है, हम लोग बोले ना मिनिमम एरर, मिनिमम एरर, छोटा स्मॉल, तो कितना छोटा, कितना स्मॉल, मींस द एरर शुड बी लाइक 0.01, इतना छोटा, और इवन लाइक 0.0001, इससे भी छोटा, और कितना छोटा, मतलब कितना छोटा हो गया तो आप बोलोगे नहीं अभी ठीक है, इससे इससे काम चल जाएगा, इतना छोटा तो सही है। स्मॉल जो बनाएंगे ना, उसमें एरर को स्मॉल करना है, मिनिमम करना है, तो कितना मिनिमम करें, कैसे मिनिमम करें, हाउ स्मॉल दैट एरर शुड बी सो वी कैन एक्सेप्ट इट एज मिनिमम,
दैट मीन्स नो कॉन्क्रीट आंसर फॉर दिस वी हैव अंटिल नाउ. इसका कोई रोबस्ट आंसर तो हम लोग के पास नहीं है. दिस इज अ प्रॉब्लम. अब इस प्रॉब्लम के लिए देखिए ये क्या है. नाउ वी स्मेल अनसर्टेनिटी. अभी जो अनसर्टेनिटी का पार्ट है मतलब ये एरर छोटा हो सकता है बड़ा हो सकता है मतलब इससे छोटा हो सकता है. ये क्या एक अनसर्टेन केस है. ये सर्टेन तो नहीं है. तो नाउ यू हैव टू मेक दिस सर्टेन. सो जनरली इन मैथमेटिक्स देयर इज नो अनसर्टेनिटी. जब हम जो मैथ्स करते हैं उसमें क्या होता है उसमें जनरली उसमें कुछ सर्टेन मतलब अनसर्टेन कुछ नहीं है. सब सर्टेन है. जैसे कि आप मान लीजिए 2+2 आप क्या आप ये कहोगे कि 2+2 विल बी 4 और यू और मे बी क्लोजर टू 4. ये आप तो नहीं कहते ना कि 2+2 ये 4 हो सकता है या 4 के आसपास हो सकता है. ऐसा नहीं कह सकते हम. इट इज ऑलवेज 4 लाइक इटर्नल ट्रूथ. तो जनरली मैथमेटिक्स में कोई अनसर्टेनिटी है ही नहीं. बट एज वी सेस अनसर्टेनिटी रिगार्डिंग मिनिमम एरर वी नीड टू लुक इन टू प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन. एंड प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन इज ये बनाया गया है इसलिए कि ये जो अनसर्टेनिटी है इसको कैप्चर किया जाए. मैंने एक छोटा सा एक्चुअली आई गॉट अ सजेशन फ्रॉम अनदर प्रोफेसर सो आई इनकॉर्पोरेटेड दिस. द प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन इज अ स्टैटिस्टिकल फंक्शन that describes about all the possible values and the likelihoods and that random variable can take within a given range. This factor includes distributions, mean, standard deviations, skewness and kurtosis. तो ये तो एक definition हो गया. ये तो आप जरा देख लीजिएगा. लेकिन इस एक छोटा सा मैंने यहाँ पे table बनाया. तो ये इसको हम थोड़ा सा एक बार आपसे इसके बारे में बात कर लेते हैं. देखिए ये एक distribution table है. अगर आपको इतना आप देखेंगे तो ये लगेगा कि ये फ्रीक्वेंसी है. फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल है. ओके तो इतना तक आप हाँ यस यस एनीथिंग यू वांट टू से. हेलो नो सर नो सर. ओके ओके सो इफ यहां तक आप लोग देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा हाँ कि ये जो है वो फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन. ठीक है तो फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन है इसलिए आप यहाँ पे देखिए ये जो मार्क्स है ये मार्क्स स्टूडेंट्स का जो मार्क्स है मान लीजिए कि इकोनॉमिक्स वो पढ़ रहे हैं. ठीक है ना वो एग्जाम दिया है इकोनॉमिक्स का मार्क्स कितना मिला है आउट ऑफ 100 मान लीजिए 20 मिला है. किसी को 40, 60, 80, 100. अब देखिए 20 मार्क्स कितने स्टूडेंट्स को मिले 6 स्टूडेंट्स. ये हो गया फ्रीक्वेंसी. 40 मार्क्स 12 स्टूडेंट 60 मार्क्स 22 89 101. ठीक है ना तो कितने स्टूडेंट्स हैं 50 स्टूडेंट्स हैं. अब देखिए ये तो ये पार्ट हो गया फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन वाला. अब इसी को हम अगर जो होता है प्रोबेबिलिटी का डिफिनेशन जो होता है ठीक है ना वो फेवरेबल वर्सेस टोटल जैसा कुछ होता है आप देख लोगे. आप फेवरेबल जो होता है इसमें से तो 20 मार्क्स का फेवरेबल है 6 और टोटल है 50. तो 6 डिवाइडेड बाय 50 तो हो गया ये 0.12 और ये हो गया वही फेवरेबल फॉर 40 मार्क्स इज 12 दैट इज 12 बाय 50 दैट इज 0.24. तो इसी ऐसे करके हम लोगों ने ये जो निकाला ये हो गया प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन. ठीक है ना ये हो गया प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन. तो अब हम क्या बोल सकते हैं कि एक क्लास में अगर स्टूडेंट है देखिए कैसे अनसर्टेनिटी को चांस को हम कैसे देख सकते हैं कि 20 मार्क्स मिल सकता है ऐसा चांस है एक बच्चे का 12%. कोई एक बच्चा हमने उठा लिया एक क्लास में से
तो हम बोल सकते कि उसको 20 मार्क्स मिल सकता है, इसका चांस कितना है 12% चांस है। उसको 40 मार्क्स मिल सकता है, इसका चांस कितना है 24% है। उसको 60 मार्क्स मिल सकता है, उसका चांस कितना है 44% है। अब देखिए सारी जो परसेंटेज है इसको हम ऐड करेंगे तो हमें 100% मिल जाएगा। तो ये डिस्ट्रीब्यूटेड है, ये मार्क्स, द मार्क्स इज डिस्ट्रीब्यूटेड अमंग दिस वैल्यूज, ठीक है ना। तो 12%, 24%, 44%, 18% एंड 2%। तो ये हो गया थोड़ा सा आइडिया अबाउट प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन। देयर आर मेनी मोर थिंग्स एंड ऑल्सो इन प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन सम ऑफ यू फ्रॉम आई थिंक मास्टर्स डिग्री, मास्टर्स बैच क्लास, पीजी क्लास, यू नो सम अदर, मतलब जो स्टैंडर्ड्स कुछ डिस्ट्रीब्यूशन होते हैं कि बाइनोमियल, पॉइसन, नॉर्मल, chi square, t distribution, these are the name of the other distributions that are very very important and we often use those distributions. ये बहुत ही important distributions है तो हम लोग इसको इस्तेमाल करते हैं। तो मैंने एक छोटा सा probability distribution का एक मतलब एक glimpse दिया आप लोगों को ताकि the probability is made to capture uncertainty. Maybe you have rate uncertainty in the course of microeconomics, that is risk behavior of a consumer. तो उसमें आपने जरूर पढ़ा होगा probability के बारे में, क्योंकि वो risk में वो होता है। Probability के इस्तेमाल करते हैं हम लोग, expected utility calculate करते हैं, ठीक है ना। To resolve the issue of uncertainty regression analysis, basically in OLS, the assumptions were made taking probability distribution into account. अब यहां पे थोड़ा बहुत I would like to say assumptions. तो उसका जो uncertain वाला issue था उसका solve करने के लिए बाद में क्या हुआ, regression का जो uncertainty वाला जो मैंने बताया वो error कैसा होगा, यह regression ठीक से काम कैसे करेगा, तो उसके लिए कुछ assumptions बनाए गए थे। मुझे लगता है जो पीजी का स्टूडेंट है उन लोगों को शायद पता होगा इसके बारे में। पीजी के जो स्टूडेंट है आप लोगों को पता है इसके बारे में? यस सर, थोड़ा बहुत। अच्छा नहीं ठीक है, थोड़ा बहुत तो भी तो ठीक है, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। तो ये एक assumption जो हम लोग लेते हैं, देखिए एक थ्योरी ऐसा होता है, अब जब थ्योरी बोलते हैं तो कुछ assumptions अब लेते हैं, ठीक है ना। तो अच्छा इंसान हम किसको बोलते हैं, जो इंसान दिखने में ठीक ठाक, वो बात करता ठीक ठाक, उस वो कपड़ा ठीक ठाक पहनता है। तो ये जो हम बोल रहे हैं दिस आर द पॉइंट्स, ये क्या है, ये हमारा assumption है ना। करके रखा है कि ये अच्छा इंसान का assumption क्या होता है, जो properties इसको उसको properties भी बोल सकते हैं, कई दफा property बोलते हैं properties, तो उसे match करते हैं। अगर match बट हो गया तो बाद में हम क्या बोलते हैं उसको, कहा वो इंसान क्या है, अच्छा है सर, अच्छा है, ठीक है ना। नहीं मैच ऐसा ही, तो ये regression analysis जो हम करते हैं, जो जो बात मैंने आपको बताया कि वो जो एरर था वो एरर कम होगा, कम से कम होगा, इसका गारंटी, उसी लिए हम कुछ assumption लेते हैं OLS में, जस्ट लाइक दिस सिंपल। वो assumptions में हम लोग वो probability distribution को incorporate करते हैं, उसको लेके आते हैं वहां पे। हम बोलते हैं कि ये वो अगर इस वाले probability distribution में वो रहता है तो फिर, ठीक है ना, वो डेटा का जो वेरिएबल है वो अगर प्रोबेबिलिटी डिसीजन में रहता है कुछ पर्टिकुलर प्रोबेबिलिटी डिसीजन में, तो फिर जाके जो रिग्रेशन एनालिसिस हम करेंगे वो अच्छा रिजल्ट देगा। अच्छा मींस क्या,
वो मतलब कम किया या इसको रिजॉल्व किया। तो देखिए अब जो स्टैटिस्टिक्स है ये कैसे मोड़ ले रहा है। पहले हम लोगों ने क्या हम लोग क्या सोच रहे थे कि एक डेटा का स्ट्रक्चर हम समझेंगे इस तरीके का है, और जो सेंट्रल वैल्यू है उसमें से क्या एक दूसरे से कितना दूर बैठा है, ये सब सोच रहे थे। अब देखिए अब जब रिग्रेशन एनालिसिस जब चालू हो गया, वो मैंने बताया ना एक नया हॉरिजन दिखा रहा है। क्या दिखा रहा है? एरर मैनेजमेंट। वो बता रहा है कि हम लोगों को क्या करना होगा, एरर मैनेजमेंट। जितना भी हम काम करते हैं, ये जो अभी मैं जो लेक्चर ले रहा हूं तुम लोगों का, मतलब आप लोगों का लेक्चर जो ले रहा हूं, इस लेक्चर में बहुत सारे देखिए और अच्छी अच्छा मैं बोल सकता, तो ये आई कैन से दिस इज द परफेक्ट लेक्चर आई एम गिविंग, इससे ज्यादा तो अच्छा नहीं हो सकता। क्या मैं ये बोल सकता हूं? नो सर, मोस्टली नो हम लोगों के लिए बोल नो नो सकते नो नो मोस्टली मोस्टली मीन्स हैं। नो, मतलब सम डिग्री तो वहां पे बाकी है ना, अभी पूरा तो नहीं है, परफेक्ट तो नहीं है, कुछ बाकी है डिग्री वहां पे, कुछ एरर तो है, परफेक्ट होने से कुछ तो बाकी है। अभी वो एरर का मैनेजमेंट करना चाहिए। मतलब देखो ये थोड़ा सा नजरिया, ये स्टैटिस्टिक्स जो रिग्रेशन जब आ गया, वो आके बोल रहे कि अरे तुम लोग स्टैटिस्टिक्स में क्या सोच रहे थे पहले, अब क्या सोचो, अब जो मैं दिखा रहा हूं वो सोचो। पहले तुम लोग सोचते थे कि एक इंसान अच्छा है कि नहीं, उसका अच्छाई हम क्वालिटी देखेंगे तो बताएंगे ये अच्छा है कि नहीं अच्छा है। अब वो बोले नहीं, वो देखो वो उसमें कितनी बुराइयां हैं, तो बाकी तो अच्छा ही होंगे ना। अगर तुम आपने नाप लिया कि इतना बुराई है तो बाकी का अच्छा ही होगा। तो हमें क्या जी क्या सर, ढूंढना है इंसान में, जिस इंसान में कम से कम बुराइयां हैं, तो इंसान ज्यादा अच्छा है कि नहीं। यस सर, यस सर, तो इसी तरीके का जो ये जो पॉइंट ऑफ व्यू है कि अच्छा इंसान ढूंढने के बजाय हम लोग अगर देखें कि जिस इंसान में कम से कम बुराइयां हैं, तो दैट मींस द एरर मिनिमाइजेशन टेक्निक, एरर को कम करो, वो जो एरर तो खराब है ना उसको कम करो, तो बाकी चीज अपने आप अच्छी बन जाएगी। उसको कुछ अच्छा मतलब वो मतलब अच्छा चीज ढूंढने की जरूरत नहीं है। तो ये जस्ट मैंने कोशिश किया कि आपको आप लोग समझे रिग्रेशन एनालिसिस कैसे वो दिशा बदल रही है, मतलब बदल चुकी है एक्चुअली, कि स्टैटिस्टिक्स में हम लोग पहले क्या सोचते थे, और धीरे धीरे जब ये रिग्रेशन आया तो हम इसको किस तरीके से देखते हैं। Those assumptions guarantee that if the certain probability distribution were followed, then the process will only give us a mathematical equation with minimum error. तो यही बात है कि अब तो हम लोगों को एरर के बारे में सोचना है, जितना हो सके एरर के बारे में सोचना है, क्योंकि एरर तो आएगा ही। अगर एरर आता है तो उसको हैंडल करना, उसको देखना, तो खराबी है, हर एक इंसान में खराबी है, तो हम लोग को चाहिए हम लोग का जो खराबी है उसको हम खुद का खराबी खुद देखें। आपका जो खराबी है, जो गलतियां हैं वो आप देखें, तो आपको पता चलेगा कि उसको कम कीजिए तो अपने आप एक बेहतर इंसान, अच्छा इंसान बन पाएंगे। तो चलिए आइए अब लास्ट में हम लोग देखते हैं ये दो पिक्चर है। आप इसको ये पहला वाला तो आप लोगों को मैंने कल दिखाया था, लेकिन आज ये दो पिक्चर देख के, पहला वाला दो दो पिक्चर एक साथ देखिए आप। आई वुड लाइक टू हियर फ्रॉम ऑल ऑफ यू, सभी से एक बार तो सुनना चाहूंगा कि आपको क्या लगता है ये देख के। नाउ व्हाट डू यू सी फ्रॉम दिस पिक्चर्स?
चेक द गोल्डन क्वालिटी एनालिसिस हो रहा है दोनों बिचक क्वालिटी सर। सर इन दोनों में एरर कम है, ये दोनों मेथड में एरर कम है, तो दैट्स व्हाई वी यूज दिस मेथड। अच्छा बहुत बढ़िया, क्या बात। और इतने सारे स्टूडेंट्स हैं, अब दो तीन चार स्टूडेंट का मैंने आंसर लिया, और भी आप बोलिए ना, बोलिए सर एनालिसिस करके इसमें एरर फाउंड कर रहे हैं। अच्छा। सर थोड़े से वाटर, सर थोड़े से वाटर को लेकर सैंपल कहिए सर। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। और बताइए सर, फर्स्ट वाले में फिजिकल प्रॉपर्टीज चेक कर रहे हैं और सेकंड वाले में केमिकल प्रॉपर्टीज यूज कर रहे सही हैं। बात है, सही बात है, क्या बात है। और बताइए सर, पहले वाले में सर हम पहले वाले में पत्थर से यानी प्योरिटी अच्छा पत्थर से देख रहे हैं, और दूसरे वाले में वो केमिकल से गोल्ड का चेक कर रहे हैं, है ना, ऐसा दूसरे बोल वाले लेते हैं वैज्ञानिक तकनीक से देख रहे वैज्ञानिक हैं। तकनीक से। अच्छा, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, लवली। और बताइए सर सर हम दोनों जितना में एरर प्रिसाइजली चेक जाकर काम कर करेंगे दोनों सर, साइड हम पे। जितना हाँ सर हम जितना प्रिसाइजली जाके वर्क करेंगे, जितनी बारीकी में जाके करेंगे तो उतना कम एरर देगा और ज्यादा अच्छा रिजल्ट देगा। ब्यूटीफुल, बहुत बढ़िया कहा आपने। और सुनाइए, और बोलिए। सर राइट वाला जो है मोर रिलायबल टेक्निक है, और अच्छा क्या बात है। और फर्स्ट फर्स्ट वाला बस ऐसे ही देख सके अंदाजा लगा रहे। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, वेरी थैंक यू। एंड एंड और कोई, इतने सारे और इतना इतना कम जवाब। सर इन बोथ द पिक्चर्स रीजनिंग पावर ऑफ ह्यूमन इज रीजनिंग पावर ऑफ ह्यूमन इज शोन। अच्छा श्योर, अच्छा, ग्रेट ग्रेट, वेरी गुड वेरी गुड। सर हम ये एनीबडी कह सकते हैं, सर हम ये कह सकते हैं कि पहले वाले जैसे हमने सेंट्रल सेंट्रल वैल्यू को देखा, ऊपर से ले लिया हम थोड़ा सा डिस्ट्रीब्यूशन करके, और इसमें जो देखा रिग्रेशन है लास्ट में सबसे उसमें इरर मिनिमम कर रहे हैं, तो वही इसी को दिखा रहा है सर। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा लगा आपका आंसर सुन के, मतलब लग रहा है कि थोड़ा बहुत आप तो ये स्टैटिस्टिक्स को सोचने लगे, करने के बजाय इसको सोचने लगे थोड़ा सेकेंड वन इज डेवलपमेंट ओवर फर्स्ट वन, यस यस हेलो सेकेंड वन इज डेवलपमेंट ओवर फर्स्ट वन, दैट्स इवोल्यूशन ऑफ रिसर्च एंड ऑल। वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड। सर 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 इन द फर्स्ट पिक्चर देयर इज मोर स्कोप ऑफ एरर एंड इन द सेकेंड पिक्चर देयर इज लेस स्कोप ऑफ एरर। वेरी गुड, आप सभी सभी बहुत करेक्ट हैं, लेकिन वो बाद में लास्ट में मैं खुद का बताऊंगा, आपसे शेयर करूंगा खुद का। आप बताइए और कोई बताएगा, एनीबॉडी एल्स। दौर पे है जबकि सेकंड वाले में हम मूव कर रहे हैं परफेक्टनेस की तरफ। अच्छा, सही स्टेज ऑफ डेवलपमेंट। यस सर सॉरी, स्टेज ऑफ डेवलपमेंट इन फील्ड ऑफ रिसर्च इनिशियल प्योरिटी। फैंटास्टिक फैंटास्टिक सर। और ये देख सकते हैं कि एक वेरिएबल की वैल्यू पता होने पर करस्पॉन्डिंगली दूसरे वेरिएबल की वैल्यू उससे दूसरे वेरिएबल की वैल्यू का अंदाजा लगाया जा सकता है। नाइस, वेरी गुड सर, वेरी गुड कॉमन थिंकिंग और साइंटिफिक थिंकिंग को भी दर्शा रहा है। वेरी गुड। कॉमन थिंकिंग यहाँ पे आप बोलते हैं कॉमन, यहाँ पे साइंटिफिक, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। सर फर्स्ट वाला फास्ट टेक्निक है, सेकंड वाला सर थोड़ा स्लो मतलब वर्क करेगा। अच्छा सर, वेरी इसे हम गुड। ये भी बोल सकते सर, इसे हम ये भी बोल सकते हैं कि जो पहला वाला है ये अभी पुराने चीज से यानी पहले जैसे चेक किया जाता है, दूसरा वाला आधुनिक के मतलब मशीनों के द्वारा देखा जा रहा है ये वाला। सही है, ये भी सही है, आई कैन नॉट से रॉन्ग। आप लोगों ने जो भी कहा, जितना भी पॉइंट ऑफ व्यू रखा, ये बहुत बहुत मतलब ये मुझे भी हेल्प करेगा ये सोचने में, इतना तो मैं भी नहीं सोच पा। आप लोगों से साधारण लोग भी कर सकते हैं, दूसरा वाला विशेषज्ञ। सॉरी सॉरी, एक बार और पहला वाला सर केवल साधारण लोग ही कर सकते हैं, दूसरा वाला साधारण, विशेषज्ञ। वेरी गुड, साधारण लोग कर सकते हैं, लेकिन दूसरा वाला थोड़ा सा इसको जानना होगा, इसके बारे में पढ़ाई लिखाई करना होगा। वेरी गुड वेरी गुड, ठीक है। तो आपने बहुत सारे, आपने आप लोगों ने इसका, सर हाँ यस
सर सर जब लेक्चर शुरू हुआ था तो सर हम लोग को परफेक्शन की बनाने की कोशिश की गई थी, और लेक्चर खत्म होने के साथ हम लोग परफेक्ट हो गए हैं। क्या बात है, अगर हो गया तो बहुत अच्छा है। थैंक यू फॉर दिस सेइंग, अगर हो गया तो बहुत अच्छा है। और परफेक्ट होने की कोशिश कीजिए, हम लोग सभी कर रहे हैं परफेक्ट होने की कोशिश इस दुनिया में। वेरी गुड वेरी गुड, नजरिया अच्छा है। तो अब लगता है आप लोगों ने बहुत से अपने कहा, तो ये दोनों पिक्चर, ये मुझको, ये आपको मैं दिखा रहा हूं, लेकिन ये जब मैं व्हेन आई वाज एक्चुअली आई वाज जस्ट स्टार्टेड स्टडिंग, तो उसके बाद धीरे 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 करके पढ़ते पढ़ते मुझे ऐसा लगा, और जितना भी मैंने बुक्स स्टैटिस्टिक्स का, इकोनॉमेट्रिक्स का मैंने पढ़ा, तो उसमें ऐसा लगा कि ये जो पत्थर आप लोग देख रहे हैं ना, ये पत्थर, अगर आप ये जो एक यहाँ पे एक पत्थर है और यहाँ पे एक गोल्ड रिंग है ना, एक गोल्ड रिंग है, तो ये एक ऐसा पत्थर है, एक यूनिक पत्थर है, इट्स अ यूनिक स्टोन। सो दिस स्टोन इज नॉट ऑर्डिनरी स्टोन, एक यूनिक स्टोन है, तो जिसमें आप वो यू कैन रब द गोल्ड एंड यू नो वेदर इट इज गोल्ड और नॉट। द फैसिनेटिंग थिंग इज दिस, आपको बहुत इंटरेस्ट लगेगा ये देख के कि देखिए, आप कोई भी रिंग लेके आइए, कोई भी वो नेकलेस वो जो होता है गले में पहनते वो लेके आइए, बैंगल्स जो होते हाथ में पहनते, इयररिंग्स जो होते वो कान में पहनते, वो लेके आइए, कोई भी किसी का भी, ठीक है, और उसको लाकर वही सेम पत्थर में आप जरा घिसिए इसको, किसी का भी वो, यू कैन टेक द गोल्ड रिंग फ्रॉम बंगाल, फ्रॉम अंडमान निकोबार, फ्रॉम अमेरिका, कहां से भी, जहां से आपको मर्जी, आप उसको लेके आइए और उस पत्थर में आप घिसिए, वही पत्थर, द सेम स्टोन, उस पे घिसिए, तो आपको पता चल जाएगा ये खारा सोना है कि नहीं, हाउ प्योर इज द, हाउ प्योर द गोल्ड इज। लेकिन पत्थर वही है, सोना जो अंगूठी वगैरह सब, वो बैंगल्स और नेकलेस जो वगैरह सब है, वो अलग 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 है। तो ये दिस इज द ब्यूटी ऑफ स्टैटिस्टिक्स। स्टैटिस्टिक्स इज लाइक जस्ट लाइक दैट स्टोन, दिस स्टोन, स्टैटिस्टिक्स जो है, और आगे जाके वो इकोनॉमेट्रिक्स पढ़ेंगे आप, दिस इज जस्ट लाइक द ब्लैक स्टोन हियर इन दिस पिक्चर। ये जो काला पत्थर आप देख रहे हैं उस, वो वही है स्टैटिस्टिक्स या इकोनॉमेट्रिक्स। और ये जो, यस, सर ये प्योरिटी चेक करने का मेथड एक तरीके से ले सकते हैं। प्योरिटी मतलब वो जो डेटा, डेटा आप कहीं से भी लेके आइए, कोई सा भी डेटा, वो इकोनॉमिक्स में से लेके आइए, मेडिकल से लेके आइए, वो फिजिक्स से लेके आइए, कहीं से भी, वो उसका उसका फर्क नहीं है, उसको वो पत्थर का कुछ फर्क नहीं है, डेटा होना चाहिए बस। आप उसको घिस दीजिए, वो पत्थर बता देगा आपको कि ये डेटा सही कि नहीं, कि सही मतलब ठीक है कि नहीं है, जो आप ढूंढना चाहते हैं। दिस इज स्टैटिस्टिक्स, दिस इज, अब देखिए इकोनोमेट्रिक्स के बारे में थोड़ा बहुत और बोलना है, तो अभी तो नहीं, अगर कभी बाद में टाइम मिले तो उसके बारे में बताएंगे, लेकिन दिस इज द एक्चुअल एज पर माई अंडरस्टैंडिंग, कि अब डेटा कहीं से भी कुछ भी आप लेके आइए, जो आप जानना चाहते हैं डेटा का, अंदर का जो जो आपने कहा भी कहा कि प्योरिटी जानना चाहते हैं, उसका स्ट्रक्चर जानना चाहते हैं, आप जरा इस स्टैटिस्टिक्स के पत्थर के ऊपर घिसिए, मतलब वो जो एनालिसिस वगैरह वो कीजिए, आपको वो बता देगा। उसी तरीके से ये जो पिक्चर है आप जरा देखिए इसको, ये एक ही माइक्रोस्कोप है, जैसे वन माइक्रोस्कोप, अब हजारों लोगों का वो जो वो करते हैं ना, वो वेरियस टाइप का ब्लड टेस्ट, यूरिन टेस्ट वगैरह वगैरह टेस्ट करते हैं, तो वो तो माइक्रोस्कोप तो वही है, लेकिन जिस किसी का भी आप लेके आइए वो टेस्ट कर देगा, तो सैंपल कोई भी हो,
कहीं से भी आए, वो जो कर सकता है वो टेस्ट कर देगा. दैट मीन्स स्टैटिस्टिक्स, और ये हम लोग बाद में पढ़ेंगे इसको, इकोनोमेट्रिक्स, वो एक्चुअली में है एक लॉजिक, ऐसा लॉजिक जो किसी के ऊपर डिपेंड नहीं करता, वो खुद खड़ा हुआ है. दैट लॉजिक इज स्टैंडिंग ऑन इज ओन, वो खुद खड़ा है. आप उसके पास जाएंगे, दिखाएंगे, वो आपको बोल देगा, हाँ देखिए तुम्हारे पास ये है, ये नहीं है तो तुम ये ले लो. दिस इज द पार्ट, दिस इज द प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ लॉजिक. दिस नोट मैंने कोशिश किया कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए कि दिस लेक्चर सिंपली एम्स टू अवेयर स्टूडेंट्स अबाउट द स्टेप्स ऑफ स्टैटिस्टिक्स फॉर इकोनॉमिक्स इन लेटर पीरियड इकोनोमेट्रिक्स. बट बी केयरफुल नॉट जस्ट टू गिव यू एन आइडिया. आई मेनली वॉन्टेड टू गिव यू सम आइडिया एंड इंटरेस्ट टुवर्ड्स स्टैटिक्स सो दैट यू स्टार्ट एक्सप्लोरिंग इट विथ योर ओन इंटरेस्ट. And for any doubts and query, you can reach me at this email address. I will share this PPT with Prashant Ghosh sirji. Thank you and be an explorer. Thank you. Thank you, sir. लेक्चर खूब भालू बस. यस थैंक यू कृष्णेंदु दास. इट वाज अ वंडरफुल 3 आवर्स, 1.5 आवर यस्टरडे एंड 1.5 आवर टुडे आल्सो, एंड दीस टू डेज हैव मेड माय बोथ द डेज आल्सो. आई वेरी आई एंजॉयड, थॉरली एंजॉयड. थैंक यू सर. वर्ड्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू ऑल द स्टूडेंट. बी एक्सप्लोरर. Be explorer, not only the statistics, life also. Within life also, it will open, always open new dimensions, new meanings of this wonderful world. So, मैं अपनी तरफ से, व्यक्तिगत रूप से और सभी छात्र छात्राओं की तरफ से जिन्होंने कोलकाता से आपके बहुत अच्छे लेक्चर को सुना, और बहुत सारा हम लोगों ने हिंदी और बंगाली शब्दों को अभी इस्तेमाल किया, तो मैं लास्ट में चाहूंगा, मैं 2 दिन लगातार बैठा रहा और मुझे लगता है कि सबसे ज्यादा इंटरेक्ट किया साक्षी मिश्रा ने, एंड शी इज आल्सो शी इज स्टिल हियर. तो साक्षी मिश्रा, मैं आपसे चाहूंगा कि आप अपनी तरफ से और सारे स्टूडेंट की तरफ से सर के लिए कुछ शब्द कहें, और कैसे आपने फील किया और क्या आपका रिएक्शन था, अनबायस्ड, बिल्कुल मिनिमम एरर. सर, सबसे पहले तो मैं आपको थैंक्स कहना चाहूंगी कि जो आपने इतना अच्छा लेक्चर हम लोगों को प्रोवाइड करवाया, और सर कृष्णेंदु सर को भी बहुत बड़ा वाला थैंक्स हम लोगों की तरफ से. और सर आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज आगे भी अगर टाइम निकाल सके तो जरूर हम लोगों को कुछ लेक्चर तो प्रोवाइड करवा ही दीजिएगा. और सर इसके पहले जब हम लोग पढ़ते थे, मेरा तो इंटरेस्ट ही नहीं था इसमें. पहले जो पढ़ते थे वो एज अ पार्ट ऑफ सिलेबस पढ़ते थे, लेकिन अभी जो हम लोगों ने पढ़ा वो एक खुद का मतलब नजरिया डेवलप हो गया है कि हमें सोसाइटी को देखना कैसे है स्टैटिस्टिक्स के थ्रू. तो सर बहुत ही अच्छा लगा पढ़ के, बहुत एंजॉय किया हम लोगों ने. साक्षी, मैंने जब कृष्ण सर से बात की थी लगभग 10 दिन पहले, तो मैंने उनसे ही कहा था कि आप स्टैटिस्टिक्स मत पढ़ाइएगा, वो तो सब लोग पढ़ा देते हैं, किताबों में भी है. आप उसको बिल्कुल बेसिक्स और इंटरेस्टिंग, मैंने कई शब्द उनसे कहा था, इट शुड बी वेरी इंटरेस्टिंग, it should very easy, it should have some pictures, it should related life. मैंने ये सारे शब्द उनसे कहे थे, आप उसको ऐसे बनाएं जिससे लोग enjoy करें और मैं भी enjoy करूं, ताकि सर, सर मैंने तो बहुत enjoy किया है, और मुझे लगता है कि जितने स्टूडेंट ने पार्टिसिपेट किया था सबने बहुत मेरे जैसे ही enjoy किया है. और यहाँ तक कि मेरा इलेक्टिव ग्रुप नहीं था, फिर मैंने फर्स्ट लेक्चर लिया तो मुझे लगा कि अगर नहीं अच्छा लगेगा तो नहीं लूंगी, लेकिन मुझे इतना अच्छा लगा, टाइम कैसे बीतता गया कुछ पता ही नहीं चला. तो कृष्णेंदु, दिस इज अ वेरी बिग थैंक यू फ्रॉम ऑल ऑफ अस फ्रॉम इलाहाबाद.
थैंक यू सो मच सर, बोथ ऑफ यू। मुझे लगता है कि हम कृष्णेंदु से फिर रिक्वेस्ट करेंगे कि एक दो लेक्चर्स आप सबके लिए फिर से करें। और मैंने इनसे कहा कि इकोनॉमेट्रिक्स, जिनका इकोनॉमेट्रिक्स है एमए थर्ड सेमेस्टर में, जो एमए के स्टूडेंट्स हैं, उनके तो लेक्चर कराऊंगा ही, लेकिन मेरा रिक्वेस्ट है कि कुछ यूजी के स्टूडेंट्स के लिए भी करें, क्योंकि हम लोग क्या इकोनॉमेट्रिक स्टैटिस्टिक्स का अंडरस्टैंडिंग बहुत लो है अब तक। जो हम लोग 23 से जो एजुकेशन पॉलिसी, उसमें इकोनॉमेट्रिक्स को हम लोग पार्ट रख रहे हैं, मैंने बहुत सारा डिस्कशन भी किया है। तो थैंक यू टू एवरीबॉडी हु जॉइंड। हालांकि इसमें से 120 लगातार जुड़े हुए हैं और 30-40 बीच बीच छोड़ चले आते हैं, मुझे मालूम नहीं जो भी रीजन रहा होगा, लेकिन मैंने मैं ज्वाइन किया, कई लेक्चरर्स जो डिफरेंट यूनिवर्सिटी से, उन्होंने भी ज्वाइन किया आपका लेक्चर, स्पेशली सम ऑफ माय रिसर्च स्कॉलर्स हु आर नाउ असिस्टेंट प्रोफेसर्स इन डिफरेंट पार्ट ऑफ द कंट्री, दे हैव आल्सो जॉइंड, दे हैव आल्सो एंजॉयड। उन्होंने मुझसे टेलीफोन से बात करके बताया भी कि कितना अच्छा उनको लगा। तो बहुत अच्छा लगा, आपने हॉलीडेज में भी हम लोग के लिए बहुत अच्छी चीजें दी, ताकि हमारा हॉलीडे फ्रूटफुल हो जाए, जो हमारे त्योहार है उसके मनाए, और साथ साथ कुछ अपने अंडरस्टैंडिंग को बढ़ा सके। तो थैंक यू सो मच। और जो मेरे बीए पार्ट टू के स्टूडेंट, जिनको अचानक मैं क्लास नहीं ले पाया था, फॉर देम वील मीट अगेन फॉर बीए पार्ट टू ओनली, बीए पार्ट टू सेक्शन जेड, वील मीट अगेन ऑन फ्राइडे एट 8 AM, जैसा पहले शेड्यूल हमारा था, 8 AM फ्राइडे। बाकी इस बीच में बात करके आपसे कुछ और अरेंज करने की कोशिश करूंगा, कृष्ण दास के भी लेक्चर भी और कुछ और भी रिसोर्स पर्सन के लेक्चर भी। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच सर, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू सो मच, थैंक यू सर, थैंक यू सर, थैंक यू सर, थैंक यू सर, यस यस, अच्छे रहिए, थैंक यू सर, हैप्पी न्यू ईयर एडवांस, थैंक यू सर, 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 थैंक यू सर,